अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है नईम अशरफ और आप देख रहे हैं नईम टेक 96 यूट्यूब चैनल। जी तो नाज़रीन, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की एप्लीकेशन। बेसिकली ये एप्लीकेशन एक कीबोर्ड है कि जो आप कीबोर्ड के ऊपर कुछ भी आप राइटिंग करोगे तो वो आपका कीबोर्ड इसको सेव कर लेगा। तो इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने मोबाइल, अगर आपका मोबाइल कोई भी आपसे आपका दोस्त पकड़ता है तो वो कीबोर्ड के ऊपर कुछ भी टच करता है तो कोई भी चीज़ वो अगर टच करता है तो भी वो रिकॉर्डिंग हो जाएगी। जो कुछ भी वो टाइप करेगा वो सब कुछ रिकॉर्ड होता जाएगा। और इसका एक ये भी फ़ायदा है कि आप किसी भी वाईफाई का पासवर्ड भी इससे सेव कर सकते हैं कि जो कुछ भी किसी भी एप्लीकेशन में जाकर कोई भी जो कुछ भी कीबोर्ड के ऊपर टाइप करेगा तो वो रिकॉर्डिंग हो जाएगा। तो चलें करते हैं शुरू और देखते हैं कि ये एप्लीकेशन कहाँ से डाउनलोड होगी और कैसे वर्क करेगी। जी तो नाजरीन, एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको जाना होगा वीडियो के टाइटल में। ये होता है वीडियो का टाइटल। इस टाइटल के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर नीचे आपको ऐप लिंक मिल जाएगा, तो आप वहाँ से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकेंगे। और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ बने बेल आइकन को दबाइए। और अगर हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक, इंस्टाग्राम वगैरह पर शेयर भी कीजिए। तो मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से डाउनलोड किया हुआ है, तो चलें मैं उसको ओपन करके आपको दिखाता हूँ। तो ये जी नाज़रीन, ये एप्लीकेशन है। इस एप्लीकेशन को जैसे ही हम ओपन करेंगे तो इसकी कुछ परमिशंस आएंगी, तो उनको हमने कर देना है अलाउ। तो ये नेक्स्ट करते जाएंगे, तो उसके बाद कंटिन्यू के बाद यहाँ पर आप एक पासवर्ड आपको सेट करना पड़ेगा। यहाँ पर आप कोई भी अपना पसंद का पासवर्ड टाइप कर सकते हैं और ये एप्लीकेशन में जो कुछ भी रिकॉर्ड होगा तो वो एक कोड के बगैर ओपन नहीं होगा। तो यहाँ पर आप कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन जो आता है वो दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं। टाइप करने के बाद यहाँ पर क्रिएट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो ये पासवर्ड क्रिएट हो जाएगा। तो जी नाज़रीन, हमारे पास पासवर्ड क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ पर हम पासवर्ड जब लगाएंगे तो फिर ये ओपन होगा। जैसे हम इसको लॉगिन करेंगे तो ये देखो इसमें कुछ भी मौजूद नहीं है, तो ये इसकी परमिशन है। इस परमिशन को हम कर देंगे अलाउ। जैसे ऑन करेंगे तो यहाँ पर ये कीबोर्ड बता रहा है इनेबल करने के लिए, तो यहाँ पर आकर ये हमारे पास फ्लैश कीबोर्ड आ रहा है, तो इसको हम यहाँ से इस ऑप्शन को ऑन कर देंगे। तो जैसे ही हम यहाँ से इसको ऑन कर देंगे और चले जाएंगे बैक, तो नीचे ये सिलेक्ट कीबोर्ड की ऑप्शन आ रही है और ये नीचे आ रही है एक्सेसिबिलिटी की, और इसको भी हम ऑन कर देंगे। तो जैसे एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास ये पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर कीबोर्ड को ओपन करके यहाँ से यूज़ सर्विस को ऑन कर लेंगे, ठीक है। तो जैसे ही हम इसकी सारी परमिशन को अलाउ कर लेंगे तो आप देख रहे हैं तो ये नीचे लिखा रहा है इनेबल, तो इनेबल कर देंगे। तो ये हमारे पास प्रोग्राम स्टार्ट हो चुका है। तो जी नाज़रीन, अभी हम कहीं भी जाकर कीबोर्ड के ऊपर कुछ भी टाइप करेंगे यानी कि अगर मैसेंजर में जाकर मैसेज के ऊपर क्लिक करके तो हम कुछ भी अगर टाइप करना चाहें तो ये हमारे पास ऑन हो चुका है। तो यहाँ पर हम ओपन करते हैं व्हाट्सएप को। तो जैसे व्हाट्सएप ओपन करेंगे तो यहाँ पर हम कोई भी चैट ओपन करके
तो यहाँ पर हम कुछ भी कीबोर्ड की मदद से कुछ भी टाइप करेंगे, कीबोर्ड के ऊपर यहाँ पर जैसे कि हाई लिख दिया, ठीक है, या कुछ भी जो भी हम टाइप करेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं मैं ऐसे ही कुछ ना कुछ टाइप करता जा रहा हूँ, ठीक है। तो आइए हम गोएंगे टू, ठीक है, ऐसे कुछ भी आप टाइप करेंगे तो ये सब उधर उस एप्लीकेशन में सेव होता जाएगा। तो चलें मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे उसमें सेव हो रहा है। तो दोबारा से हम उसी एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और यहाँ पर ये हमसे पासवर्ड मांगेगा और जो हमने पासवर्ड लगाया होगा हम वही पासवर्ड एंटर करेंगे। और पासवर्ड एंटर करने के बाद जैसे लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो ये आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने व्हाट्सएप ओपन किया था और व्हाट्सएप में जो जो हम ऐसे ही लगाते गए हैं वो सब कुछ इसने अपने पास सेव कर लिया। तो ये एप्लीकेशन बहुत ही काम की है। जैसे कि कोई भी दोस्त किसी से वाईफाई का पासवर्ड मांगते हैं तो वो आपको वाईफाई का पासवर्ड वैसे नहीं बताता और लगा कर देता है, तो ये अगर एप्लीकेशन आप लोगों ने ऑन की हुई है तो वो आपका कीबोर्ड इसको रिकॉर्डिंग कर लेगा। तो इस तरह से आप उस वाईफाई का पासवर्ड हासिल कर सकेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों को मिल सके बर वक्त। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।